स्वागत है हमारे नए वीडियो में। आज हम बनाने वाले हैं अदरक वाली चाय। चाय बनाने जा रहे हैं। हेलो दोस्तों, इसमें मैं पहले चाय की पत्ती डालूंगी। दोस्तों अब हम डाल रहे हैं इसमें इलायची। अब इसमें हम डालेंगे शक्कर स्वाद अनुसार। तो अब डालेंगे इसमें अदरक। अब मेरा दूध पक चुका है। चाय हमारी खौल रही है, खौल जाएगी तब दूध डालेंगे। मम्मी रुको रुको रुको, मम्मी रुको, ऐसे करो। खोल रही है, अब हम दूध डालने वाले हैं। 4 कप दूध में 4 कप चाय में 1 पाव दूध। मम्मी आला, अरे पापा आला, अच्छा दे रहे। फ्लेम तेज है, अब इसे स्लो करते हैं। चाय का फ्लेम नहीं है, गैस का फ्लेम। अरे हम और इसे तेज और मैं 2 कप चाय छान रही हूँ। 1 कप अपने लिए और 1 कप इनके लिए। हम चाय पीने उधर देख के बोलो कि तुम चाय पीने जा रहे हैं, मुंह में जाने